दोस्तों, यदि आपके बच्चे को सर्दी, खांसी और जुकाम है तो एक आसान सा घरेलू उपाय मैं आपको बताता हूँ। इसके करने से बच्चे को तुरंत फायदा होता है। सरसों के तेल को गर्म करके उसमें थोड़ा अजवाइन और थोड़ा लहसुन डालकर उसको पका लीजिए। पकाने के बाद में जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए, गुनगुना हो जाए, तो उसको बच्चे के पैर के तलवों में, हाथों की हथेलियों में अच्छे से मालिश करिए। इससे बच्चे की सर्दी और खांसी में तुरंत आराम मिलता है। यदि आपके बच्चे को सरसों के तेल से एलर्जी नहीं है, उसको कोई रैशेस नहीं होते हैं, दाने नहीं होते हैं, तो आप उसको बच्चे की छाती में और पीठ में भी अच्छे से मालिश कर सकते हैं। मालिश करने के बाद में हल्के हाथों से उसकी सिकाई कीजिए या कपड़े से उसकी सिकाई कीजिए, तो उससे और जल्दी फायदा मिलता है। यह आसान सा नुस्खा आप करके देखिए, इससे आपके बच्चे को तुरंत फायदा मिलेगा। जय आयुर्वेद।